Hadi bak hidup di apa di mana? Hadi bak hidup di apa di mana? Ayo ma. Okay, let's go. ज्यादा हंसो मत, काम पे लग जाओ रे। देख मैं कैसे करता हूँ। इतना खेत तो हम 5 मिनट में खत्म कर देंगे। फर्स्ट में तुम करो फिर मैं करूँगा। बहुत लाल लाल मिर्ची उगे रे भाया। Okay, let's go. Here we go!
अरे वाह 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 वाह, बहुत लाल लाल मिर्ची उग गया रे भाया, बहुत मस्त। ओए होए, हर तरफ लाल लाल कितना। हाँ हाँ पिताजी, सही कहा आपने।